बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु ताला अला हबीबिही मुहम्मद वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक हैं। पिछले टोटके में, अम्मा के टोटके में, मैंने आपको खांसी खुश्क के बारे में बताया था। तो कुछ दोस्तों ने कहा कि खांसी हमारे नज़ले वाली है, तो उसके लिए भी ये टोटका है। जो खांसी की 3 किस्में होती हैं, एक खुश्क खांसी, एक काली खांसी, एक नज़ले वाली। चौथी खांसी जिसे हम बलगमी, जिसकी 4 तबीयत होती है ना, ऐसी खांसी बलगमी भी होती है। तो आज मैं आपको तीनों खांसियों के बारे में बताता हूँ। कि पहले तो खांसी काली जो होती है, उसका इलाज ये है कि अजवाइन 1 तोला, काला नमक 3 माशा को बारीक पीसकर शहद खालिश 4 तोला में मिलाकर दिन में 3-4 बार खिलाएं। दोबारा मैं आपको बता देता हूँ कि अजवाइन 1 तोला, काला नमक 3 माशा को बारीक पीसकर शहद खालिश 4 तोला में मिलाकर दिन में 3-4 बार खिलाएं। इंशाल्लाह अफाका होगा। बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर। अस्सलाम वालेकुम।